आपको बहुत बच्चे भी फॉलो करते हैं, करेक्ट? तो जब ऐसा कुछ हुआ कि आपको ये पोस्ट को, रील को देख के आपका कोई मिस इन्फॉर्मेशन से कुछ किसी को कुछ प्रॉब्लम हुआ? ऐसा हुआ है करीबन 1.5 साल पहले, 2 साल पहले, जब लोगों को पता नहीं होता था, लोगों को लगता था बस कि कंटेंट बनाना है और व्यूज़ आएगा। बट क्या होता था ना कि कभी कभी ना कंटेंट बनाने से ना बहुत सारे लोगों पे ना बहुत अलग अलग तरीके का ना नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। और है ना, हम क्या सोचते हैं ना, हम तो बड़ा अच्छा ट्रेंड बना रहे हैं, बट क्या हो जाता है ना, अभी जैसे मैं फॉर एग्जाम्पल बोलता हूँ कि अभी लोगों के पास में नकली बंदूक है और वो लोग स्लो मोशन बंदूक से वीडियोस वगैरह बना रहे हैं, जो कि मैंने भी बहुत पहले स्टार्ट में जब आया था तो ट्रेंड था, वही हर कोई कर रहा था, तो मैंने भी किया। बट मुझे ऐसा लगता है ना कि अगर छोटे छोटे बच्चे मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, उनको पता है कि ऐसे सारे कंटेंट आते हैं, तो उन लोगों पे ये एज पे बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। ऐसे सारे कंटेंट्स हैं, गोली दिखाना, डायलॉग दिखाना, बुरी, तो वो अब चीज़ें बंद हो चुकी है, अच्छा है बंद हो गई है, बट पहले ऐसा था तो ये बहुत गलत था, तो अब हम लोग भी बंद कर दिए।